तेज बारिश ने लोगों की मुसीबतें बढ़ा दी हैं। बीती रात हुई मूसलाधार बारिश के चलते बंगला मजरे फागुपुर गांव में एक बड़ा हादसा होते होते टल गया। रायबरेली जिले की डी विकास खंड क्षेत्र में लगातार हो रही तेज बारिश ने लोगों की मुसीबतें बढ़ा दी हैं। बीती रात हुई मूसलाधार बारिश के चलते बंगला मजरे फागुपुर गांव में एक बड़ा हादसा होते होते टल गया। गांव निवासी रामसागर पुत्र बैजनाथ के मकान की कच्ची दीवार अचानक भरभरा कर गिर गई। दीवार गिरने के समय परिवार के सभी सदस्य घर में मौजूद थे, लेकिन गनीमत रही कि किसी को गंभीर चोट नहीं आई और सभी लोग सुरक्षित बच गए। ग्रामीणों ने बताया कि क्षेत्र में कई कच्चे मकान लगातार हो रही बारिश से जर्जर हो चुके हैं। ऐसे में हर पल हादसों का खतरा बना हुआ है। गांव के लोगों का कहना है कि यदि समय रहते ऐसी घटनाओं पर ध्यान न दिया गया तो कभी भी बड़ा हादसा हो सकता है। घटना की जानकारी स्थानीय प्रशासन को दे दी गई है, लेकिन अभी तक मौके पर कोई अधिकारी नहीं पहुंचा। प्रभावित परिवार की आर्थिक स्थिति बेहद कमज़ोर बताई जा रही है। ग्रामीणों ने प्रशासन से तत्काल मुआवजे और सुरक्षित आवास की व्यवस्था की मांग की है। रायबरेली से रोहित मिश्रा की रिपोर्ट। ये कब गिरी है दीवार? तुम्हारा घर कब गिरा? 6 बजे। अच्छा, कोई नुकसान ज्यादा हो गया अंदर घर की? क्या क्या नुकसान? टूट गई, छपरा वपरा सब टूट गया। अच्छा, चल अपना छाता खोल बारिश आएगी तो छत पे रख लेना। अब तुम भी मैं तो कर लेता हूँ।